देखिए ये यहाँ पे लैपटॉप पूरा ऑन है और ये पे देखिए म्यूज़िक ऑलरेडी चल रहा है, लेकिन कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। ठीक है, तो फिर से एक बार आप लोगों के साथ एक बार प्रॉपर ऑन करके दिखा देता हूँ तो आपको पता चलेगा। यहाँ पे देखो एक म्यूज़िक है और देखो कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। ठीक है, तो बताऊँगा, यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे थोड़ा सा जूम कीजिए तो ये रहा स्पीकर। तो ऐसा प्रॉब्लम आए तो पहले आपको स्पीकर को चेक करना है। ठीक है, तो यहाँ पे ये एक स्पीकर है, यहाँ पे भी एक स्पीकर, दो स्पीकर। तो यहाँ पे देख सकते हो कि स्पीकर जो पेपर होता है ये पूरा फटा हुआ है, तो स्टेप बाय स्टेप आपको चेक करना चाहिए। ठीक है, तो ये देखिए एक नंबर ये स्पीकर है, ये पूरा फटा हुआ है, इसी वजह से प्रॉपर तरीके साउंड नहीं दे रहा है। ठीक है, और इसको रिमूव करना है और इसको रिमूव करने की भी बात चेक करेंगे कि ये भी फटा हुआ है या सही है। ठीक है, कि प्रॉपर ड्राइवर वगैरह सब कुछ ओके कंडीशन में होगा, आईसी वगैरह, तब भी अगर साउंड नहीं है तो इसमें साउंड को चेक करना चाहिए कि साउंड का जो पेपर है, यहाँ पे देखो जो ये पेपर वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। मतलब यहाँ पे देखो पूरा फटा हुआ है। और भी एक टेस्ट है, वो भी आप लोगों को दिखाऊंगा, आप मेरा वीडियो पे जुड़ा रहे। ठीक है, अभी इसको जो सेकंड वाला स्पीकर है इसको भी ये भी रिमूव करेंगे लैपटॉप के बॉडी पार्ट से, फिर आप लोगों को दिखाऊंगा कैसे इसको रिपेयर करें। तो यहाँ पे देख सकते हो ये जो पीछे वाला पार्ट है ये भी थिनर देखे मैंने रिमूव किया, पूरा गाम से चिपका हुआ था। तो और ये भी देखो, ये भी अच्छी तरीके से ये भी फटा हुआ है। मतलब दोनों स्पीकर ही टोटल फटा हुआ है। देखो गौर से देखिएगा, ये देखिए, जूम कर लेता हूँ, ये देखिए पूरा इस टाइप का अगर स्पीकर आपका हो जाता है तो क्या करना चाहिए। ठीक है, तो आज का वीडियो आपका दमदार होने वाला है, तो आप स्टेप बाय स्टेप चेक कीजिए। तो ये तो ओरिजिनल स्पीकर है, आप इसका मार्केट प्राइस आगे है तो मान के चलो 1200 से 1500 रुपया ले लेगा ये ओरिजिनल स्पीकर। तो इसको छोड़ दो, ये आपका कंफर्टेबल स्पीकर होता है, ये आपको 200 100 300 रुपया में आप मार्केट में इजी मिल जाएगा। ठीक है, तो इसको आप लगाएंगे यहाँ पे, ये केबल वही रहेगा, लेकिन इसको कनेक्टर वगैरह जो भी है पिन वगैरह उसको रिमूव कर देना, बॉडी वगैरह, ये स्पीकर वहाँ पे बैठ जाएगा। तो दिखा देता हूँ कैसे इसको बैठना पड़ता है। यहाँ का जो केबल है ये टोटली बॉडी से बाहर कर लिया हूँ। अभी दो स्पीकर है, दोनों ही यहाँ पे कनेक्शन फिट करेंगे। ठीक है, फिर कनेक्शन को यहाँ पे दे के पूरा लैपटॉप में चेक करेंगे। पूरा केबल निकल के दोनों स्पीकर को मैंने कनेक्शन जोड़ दिया हूँ। ठीक है, और अभी इसको लगाएंगे यहाँ पे एक और वहाँ पे एक। ओके, और यहाँ पे लगा देंगे इसका कनेक्टिविटी जहाँ पे है। ओके, तो यहाँ पे लगाएंगे, तो देखो कैसे इसको कनेक्टिविटी दे रहा हूँ। यहाँ पे कनेक्ट कर दिया हूँ। अभी इसको करेंगे पावर बटन ऑन, तो ऑन तो हो गया और डिस्प्ले आ गया। अभी म्यूज़िक देंगे और म्यूज़िक देने के बाद ये प्रॉपर वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है ये देखेंगे। ठीक है, तो चलो देख लेते हैं। तो प्रॉपरली माउस तो खुला है, माउस को भी लगाएंगे यहाँ पे। जो लंबा हो जाएगा ये देखो, और अभी करेंगे म्यूजिक प्ले। तो देखो, और अभी कुछ म्यूजिक लगाएंगे, देखो कि म्यूजिक बन रहा है कि नहीं बन रहा है। देखो साउंड प्रॉपर तरीके से आ रहा है। तो मैंने बंद कर दिया हूँ क्योंकि कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा। तो पूरा साउंड जो है पूरा वर्क कर रहा है, और आपका लैपटॉप में भी साउंड का स्पीकर अगर फट गया है तो ऐसे ही आपका साउंड लैपटॉप का स्पीकर रिपेयर करवा सकते हो। ठीक है, इसमें सस्ता में आपका रिपेयर हो जाएगा। ठीक है, गया होगा कि कोई भी लैपटॉप में अगर स्पीकर में दिक्कत आ रहा है तो ऐसे ही रिपेयर करना है। ठीक है, तो वॉचिंग करने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ, टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद।